Day by day I float my paper boats, one by one down the running stream. In big black letters I write my name on them, and the name of the village where I live. I hope that someone in some strange land will find them and know who I am. I load my little boats with silly flowers from our garden and hope that these balloons of the dawn will be carried safely to land in the night. ये रविन्द्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखा गया पोएम है, जो कि क्लास 5 के बिहार बोर्ड के ये बुक है, जो कि लेसन नंबर 4 का ये पोएम है, जिसका नाम है डे बाय डे आई फ्लोट माई पेपर बोट्स, जिसका मतलब होता है प्रतिदिन मैं तैराता हूँ अपनी कागज़ की नाव। प्रतिदिन मैं तैराता हूँ अपनी कागज़ की नाव। और इसका मैं अभी हिंदी अनुवाद आपके लिए लेकर के आया हूँ, प्रस्तुत किया हूँ। सबसे पहले मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल स्टार्ट टू फ्लुएंट लर्न इंग्लिश क्लास में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। और आज के क्लास में हम लोग इसका ट्रांसलेट इनटू हिंदी देखने वाले हैं। जिस पोएम को अभी हम रीडिंग किए हैं इसका हिंदी देखने वाले हैं। तो आप लोग निश्चित रूप से जो है शुरू से लेकर के लास्ट तक देखेंगे। और मेरे चैनल पर नए आए हैं तो ज़रूर लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करेंगे। तो चलिए हम लोग सबसे पहले इसके ट्रांसलेट इनटू हिंदी पर ध्यान देते हैं। सबसे पहले मैं इसके वर्ड को मैं आपको पहले दिखा दूं कि इस लेसन में जितने भी वर्ड आए हैं वो सारे वर्ड को आप नोट कर लें तो आप समझ पाएंगे इस पोएम को। देखिए इसमें सारे वर्ड यहाँ पे हमने लिख दिया है। डे बाय डे, प्रत्येक दिन, ये जितने भी वर्ड हैं सारे इसी लेसन के वर्ड हैं। उसके बाद चलते हैं अब हम लोग आगे अपने कविता पर। पोएम यहाँ से स्टार्ट होती है कि डे बाय डे आई फ्लोट माई पेपर बोट्स, अर्थात दिन प्रतिदिन मैं तैराता हूँ अपनी कागज़ की नाव। वन बाय वन डाउन द रनिंग स्ट्रीम, अर्थात एक एक करके मैं बहती हुई नदी में बहती हुई नदी में। इन बिग ब्लैक लेटर्स, काले बड़े अक्षर में आई राइट, मैं लिखता हूँ माई नेम ऑन देम, मैं उन पर अपना नाम लिखता हूँ काले बड़े अक्षर में। एंड द नेम ऑफ द विलेज वेयर आई लिव, और मैं अपने गांव का नाम लिखता हूँ जहाँ मैं रहता हूँ। आई होप दैट, मुझे आशा है कि दैट समवन इन सम स्ट्रेंज, मुझे आशा है कि कोई भी व्यक्ति, समवन का मतलब आप देखे होंगे कोई व्यक्ति है, कोई इसका मतलब होता है कोई व्यक्ति इसे पाएगा। लैंड विल फाइंड, फाइंड का मतलब होता है पाना, इसे पाएगा अज्ञात स्थान में। सम स्ट्रेंज का मतलब होता है अज्ञात स्थान में। एंड नो हु आई एम, और वो जानेगा कि मैं कौन हूँ। आई लोड माई लिटिल बोट्स, मैं अपनी इस छोटे से नाव में भरता हूँ विथ सिली फ्लावर्स, सिली के कुछ फूल, फ्रॉम आवर गार्डन, जो कि हमारे बगीचे के हैं। एंड होप दैट दिस बलून्स, और आशा करता हूँ कि ये फूल, बलून्स मतलब होता है फूल, द डाउन विल बी द कैरिड सेफली, और मैं आशा करता हूँ कि यह सूर्योदय से, डाउन का मतलब होता है सूर्योदय, सूर्योदय के ये फूल सुरक्षित रूप से पहुँच जाएंगे। लैंड इन द नाइट, अर्थात तो अज्ञात स्थान पर सुरक्षित रूप से पहुँच जाएंगे रात में। तो इस प्रकार से ये कविता का ट्रांसलेट हुआ हिंदी में। आप लोग को कैसा लगा निश्चित रूप से बताएंगे कमेंट करके, और लाइक ज़रूर करेंगे और इस कविता को शेयर करेंगे ताकि ये बिहार बोर्ड के सभी बच्चों के पास पहुंच पाए। चलिए इसी के साथ मैं अपनी वाणी को वाइंड अप करता हूं। सो थैंक यू वेरी मच, ऑल द बेस्ट, हैव अ नाइस डे।